Hi guys, my name is Anuj Jindal. Let's start with today's session on finance descriptive answer writing. So last session mein humne kuch questions uthaye the descriptive answer writing ki. We are going to continue with that and talk about more questions related to finance. There's a lot of fear mongering, there's a lot of confusion among students related to how much to write. 600 word ka answer kaise likhenge 15 number mein? It's going to be too much. However, it's going to be very difficult for everyone to write a 600 word answer. Let's be clear about that. And let's accept it, because even in UPSC, they don't anymore ask for 600 worded answers. Therefore, students of any kind are not used to writing such long answers. So everybody has the same problem. So you are not competing against everyone when it comes to writing 600 word answer. Now, how do you make sure that you are better than others in this aspect? You make sure by फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाइंग कि भाई 300 वर्ड में अगर लिखना है, हाउ डू आई स्ट्रक्चर इट, हाउ डू आई मेक श्योर दैट आई मेक सेंस, दैट माई आंसर मेक सेंस टू द एग्जामिनर, एंड देन यू ट्राई एंड कन्वर्ट दैट 300 वर्ड का आंसर इन टू अ 600 वर्ड आंसर बाई एक्सपैंडिंग ऑन सर्टन पॉइंट्स विद इन दोज पॉइंट्स, जो मैंने आपको प्रीवियस सेशन में भी बताया था, बट आई एम गोइंग टू कवर दैट येट अगेन इन दिस सेशन एज वेल. यू आर गोइंग टू पिक अप अबाउट टू क्वेश्चंस, बिकॉज एक क्वेश्चन को पूरा एक्सप्लेन करने में, समझने में 10-15 मिनट लग जाते हैं. सो वील पिक अप ओनली अबाउट टू क्वेश्चंस, एंड थ्रू दीज टू क्वेश्चंस वील ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि भाई करना किस तरह से है. ठीक है, चलो लेट अस स्टार्ट विद द फर्स्ट वन. द फर्स्ट वन क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन इज नेम एंड एक्सप्लेन द पार्टिसिपेंट्स इन सिक्योरिटी मार्केट. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है, 10 नंबर का. यू शुड बी राइटिंग अबाउट 200 वर्ड्स, आरबीआई इज 400 वर्ड्स. ठीक है, 200 को 400 में भी कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे. Let's try and understand and identify the keywords in the question available. What are the keywords? Name and explain, number one and number two, do cheez karni hai. Participants in security markets. Briefly, hume samajhna hai ki bhai security market mein participants kaun kaun hote hain. Koi bhi security market hai, usme kaun kaun log involved hote hain. Okay, issuer hoga, not issues. Ek issuer hota hai security market mein, who issues a security. Ki bhai mera equity share le lo, mera bond le lo. Basically the seller, right? And then there is the buyer who's going to buy. आलू की दुकान जैसे होती है, एक आलू बेच रहा है, एक आलू ले रहा है, एक इशू कर रहा है एक एक्विटी शेयर्स, एक बाय कर रहा है एक्विटी शेयर्स. देन देर आर इंटरमीडियरीज इन द मार्केट्स, राइट? अब ये आलू की दुकान की तरह नहीं है दैट यू कैन गो डायरेक्टली टू द इक्विटी होल्डर एंड से कि भाई मुझे एक किलो इक्विटी दे दो. दैट इज नॉट गोइंग टू हैपन. सो वॉट डू यू डू इज देर आर इंटरमीडियरीज बिटवीन यू एंड द इशूअर, बिकॉज द इशूअर इज नॉट विजिबल. Similarly, the buyer is also not visible to the issuer. Okay, issuer ko buyer nahi dikh raha hai, buyer ko issuer nahi dikh raha hai. That is why there are intermediaries in between who make sure ki bhai, okay, ye issuer hai, wo intermediary knows both the parties. He is in touch with the issuers also, he is in touch with buyers also. So he becomes the intermediary, tries and connects both of these people through himself, jisse ki uska kaam bhi bandh na ho, and he is also providing some value addition. So these are intermediaries, and then finally there are regulators. Of course, in all these transactions, if there is no regulating body, which happened before 1991, the government was trying to regulate them, there was no independent institution regulating them, then these people are going to misuse the system. Whenever they get a chance, they are going to misuse the system. So ek independent regulator upar laga diya, ya do laga diya, teen laga diya, who always have an oversight over these people, and who always keep seeing ki bhai chal kya raha hai. Okay, are they not doing anything wrong, are they doing everything correctly, is it legal or illegal whatever they're doing, is it legal yet avoidance of some kind what they're doing. Okay, so all these things the regulator keeps a check on those things. Okay, inko ab aap expand kar sakte ho. I've written them very briefly because it's a 10 marker, but you can expand on these if you want to. Okay, issuers, the corporate entities issue equity shares and debentures. Financial institutions and public sector enterprises issue equity shares and bonds. RBI issues government securities, T-bills and bonds. Mutual fund companies issue mutual fund units. मैंने briefly बता दिया कौन कौन issuer हो सकता है. Individual company हो सकती है, they can be an individual company. They can be a financial institution, they can be an individual entity, they can be a financial institution. They can be RBI, and then there can be mutual fund house. चारों हो सकते हैं, ऑल ऑफ देम आर इशुअर्स ओनली, राइट? आई होप इट्स क्लियर. उसके बाद हमारा आता है इशुअर के बाद बायर. अब बायर कौन कौन हो सकता है, हु ऑल कैन बी बायर्स,
बायर कौन कौन हो सकता है? हु ऑल कैन बी बायर्स? बायर्स कैन बी डोमेस्टिक और रिटेल, राइट? बायर्स कैन बी इंस्टीट्यूशनल, बायर्स कैन बी बैंक्स और पेंशन फंड हाउसेज, बायर्स कैन बी म्यूचुअल फंड हाउसेज, बायर्स कैन बी रिटेल इन्वेस्टर्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हु आर रजिस्टर्ड विद सेबी. ये सारे ही बायर्स हैं, ऑल दीज आर बायर्स. आई होप दैट्स क्लियर. तो ये हो गया हमारा बायर क्लियर, राइट? अब इस पर आप एक्सपैंड भी कर सकते हो. यू कैन एक्सपैंड ऑन दिस, यू कैन प्रोबेबली ट्राई एंड राइट मोर अबाउट दिस. फॉर एग्जाम्पल, डोमेस्टिक और रिटेल बायर्स आर द पीपल हु इन्वेस्ट लेस देन 2 लाख अकॉर्डिंग टू सेबीज रेगुलेशंस. वो आप लिख सकते हो यहाँ पे. ओके, इंस्टीट्यूशनल बायर्स आर पीपल हु आर रजिस्टर्ड विद सेबी एज इंस्टीट्यूशनल बायर्स और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स. दे कैन बी बोथ डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल. ओके, इफ दे आर इंटरनेशनल दे हैव टू टेक परमिशन इन ऑर्डर टू इन्वेस्ट इन इंडिया, बी इन्वेस्टर्स इन इंडिया थ्रू सेबी और वाया सेबी. सो दीज आर द वेज इन विच यू कैन एक्सपैंड ऑन वॉट एग्जैक्टली आर दीज डिफरेंट काइंड ऑफ बायर्स. ओके, थर्ड आता है हमारा मार्केट इंटरमीडियरीज. मार्केट इंटरमीडियरीज, अ वाइड रेंज ऑफ इंटरमीडियरीज पार्टिसिपेट इन द प्राइमरी एंड सेकेंडरी मार्केट्स. कौन होते हैं इंटरमीडियरीज? मर्चेंट बैंकर्स, क्लियरिंग एंड सेटलिंग हाउस, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज, डिपॉजिटरीज, डिबेंचर ट्रस्टीज, बैंक्स, ब्रोकर्स, ऑल दीज आर इंटरमीडियरीज. सबसे पहले यू हैव मर्चेंट बैंकर्स, देन यू हैव क्लियरिंग एंड सेटलिंग हाउसेज, जिसके लिए क्लियरिंग एंड क्लियरिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड बनाया गया है. देन यू हैव क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज, देन यू हैव डिपॉजिटरीज, यू हैव डिबेंचर ट्रस्टीज, यू हैव बैंक्स एंड यू हैव ब्रोकर्स. ऑल दीज एक्ट एज इंटरमीडियरीज. एंड देन फाइनली देर आर रेगुलेटर्स, IRDAI, PFRDA, SEBI, RBI. दीज आर मेजर रेगुलेटर्स इन इंडिया हु आर इन वन ऑफ द अदर वे कनेक्टेड विद द फाइनेंशियल मार्केट्स, विद द सिक्योरिटीज मार्केट. आई होप दैट्स क्लियर. इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो थोड़ा सा इफ यू वॉन्ट टू. आई हैव गिवन यू द स्ट्रक्चर. फॉलो अ स्ट्रक्चर वेन एवर यू आर राइटिंग एन आंसर. स्ट्रक्चर फॉलो नहीं करोगे, यू मेकिंग द लाइफ ऑफ एग्जामिनर डिफिकल्ट. एंड योर फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इन एनी एग्जाम इज टू मेक श्योर कि भाई एग्जामिनर को एफर्ट ना लगाना पड़े आपका कुछ भी पढ़ने में. ही शुड बी एट ईज, ही शुड बी लाइक ओके ये लिखा है इसने, ये लिखा है, आई अंडरस्टैंड वट एवर यू आर टॉकिंग अबाउट, इट मेक्स सेंस, ओ इट्स सो ईजी, वेरी गुड आंसर. He is never going to give you bad marks. Okay, let's say you want to try something very different. You want to write something very different and very unique, and then you mess up because you forget to structure about it, or you don't know how to structure that unique thing. You've written a good answer. It's unique, but it's very unstructured. He has to try and put so much effort in understanding what exactly are you trying to say. Okay, वो effort लगाएगा समझने में कि आप क्या कहना चाह रहे हो. What will happen? Over a period of time, he will be like, उसने एक क्वेश्चन पढ़ा, दो पढ़े, तीन पढ़े, हिल भी लाइक यार ये बहुत डिफिकल्ट लिख रहा है, ही इज़ राइटिंग टू डिफिकल्ट. वो ऐसे पकड़ने की जगह कान को ऐसे पकड़ रहा है. ही कैन ऑल्सो टॉक सिंपली अबाउट डिफरेंट काइंड ऑफ इंटरमीडियरीज. क्यों इतना घुमा फिरा के लिख रहा है? ही इज नेवर गोइंग टू गिव यू गुड मार्क्स. इवन दो योर राइटिंग माइट बी गुड, देर इज़ नोबडी टू से दैट द राइटिंग इज बैड. इवन देन ही विल नॉट बी एबल टू, ही विल नॉट बी कन्विंस्ड इनफ टू गिव यू गुड मार्क्स, बिकॉज नाउ ही फील्स कि आप ऐसे नहीं पकड़ रहे हो. नाउ ही इज कन्विंस्ड कि आप इस तरह से पकड़ रहे हो, इस तरह से पकड़ रहे हो. आई डोंट नो वॉट एग्जैक्टली आर यू ट्राइंग टू डू. ओके, सो यू हैव टू मेक श्योर दैट यू मेक द लाइफ ऑफ एग्जामिनर ईजी. फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं. वन सेकेंड. ओके, आई थिंक आई हैव पिक्ड अप दिस रॉन्ग. अच्छा, गलत वाली PDF आ गई थी, बट आंसर इसका यहाँ पर अवेलेबल है. सो द क्वेश्चन इज, क्वेश्चन पे आते हैं. दिस इज नॉट फ्रॉम द फाइनेंशियल मार्केट्स, दिस इज फ्रॉम बैंकिंग सेक्टर. कमर्शियल बैंक्स thread the economic activities in a modern society, discuss the statement. A statement based question जो मैं उठाना चाह रहा था, not a direct question, a little of indirectness in the question, but अगर ऐसे statement based questions आते हैं, your first objective is going to be to try and simplify the question. Question बोलना क्या चाह रहा है आपसे? What is it trying to ask from you? What is the demand of the question? The question here says, let's go back to the question. Commercial banks thread the economic activities in modern society. Thread the economic activities in modern society. Commercial banks ही कुछ importance बता रहे हैं. Commercial banks ये कर देता है. Commercial banks is so important. It does this. This is the function of commercial banks. Okay? So they're trying to come out with some of the other function of commercial banks. They're trying to get into function of commercial banks. Commercial banks act as a thread. Thread
ऑफ द इकोनॉमिक एक्टिविटीज, जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं उसको साथ में सुलझाने के लिए कमर्शियल बैंकिंग की जरूरत होती है। हिंदी में अनुपात करेंगे तो शायद ऐसे कुछ निकलेगा, आई एम नॉट वेरी श्योर, आई एम नॉट वेरी गुड एट हिंदी, बेसिक बेसिक आती है जैसी सबको आती। कमर्शियल बैंक्स थ्रेड द इकोनॉमिक एक्टिविटीज, कमर्शियल बैंक्स मेक्स ऑल द इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम टुगेदर। सो वॉट आर वी टॉकिंग अबाउट, वी टॉकिंग अबाउट फंक्शंस ऑफ कमर्शियल बैंक। येस ऑफकोर्स कमर्शियल बैंक्स मेक श्योर दैट ऑल द इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर फंक्शनिंग। इफ द बैंकिंग सेक्टर फेल्स, एवरीथिंग इन द इकॉनमी फेल्स। कुछ भी नहीं काम कर सकता है इफ द बैंकिंग सेक्टर फेल्स इन एन इकॉनमी। सो येस इट डज, इट डज ब्रिंग टूगेदर ऑल द इकोनॉमिक एक्टिविटीज इन अ सिस्टम, बट हाउ? थ्रू इट्स फंक्शंस। अपने फंक्शंस के थ्रू वो अपने सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज को साथ में ले आता है, नॉट थ्रू इट्स इंपॉर्टेंस, थ्रू इट्स फंक्शंस। ओके, इंपॉर्टेंस अलग हो जाएगी। इंपॉर्टेंस में क्या आएगा कि रूरल एरियाज में जाते हैं, रूरल एरियाज में लोगों को सेव करने की आदत डालते हैं। येस इट डज हेल्प इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, बट इनडायरेक्टली। फिर वो यहाँ से वाली बात हो गई। ओके, डायरेक्टली क्या है? फंक्शंस। व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ कमर्शियल बैंक? जो भी कमर्शियल बैंक काम करता है दैट एक्ट्स डायरेक्टली एज ब्रिंगिंग टुगेदर ऑल द इकोनॉमिक एक्टिविटीज। लेट्स गो थ्रू द फंक्शंस नाउ। पहले इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट, कमर्शियल बैंक्स की बात हो रही है, वी कैन राइट अबाउट कमर्शियल बैंक्स, व्हाट आर कमर्शियल बैंक्स, वी कैन राइट अबाउट बैंक, वी कैन राइट अबाउट इकोनॉमिक एक्टिविटीज, तीनों की ही बात कर सकते हैं। बैंक इज एन इंस्टीट्यूशन विच ट्रेड्स इन मनी, एक्सेप्ट्स डिपॉजिट्स, इश्यूज एडवांसेस, ऑफर्स डिस्काउंटिंग ऑन वेरियस ट्रांजेक्शंस, प्रोवाइड्स वेरियस मॉनिटरी सर्विसेज एंड रेमिटेंसेज फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर। बैंक्स के फंक्शंस ही बता दिए मैंने इंट्रोडक्शन में। ओके, द डेफिनेशन हैज बीन टेकन फ्रॉम द फंक्शंस ओनली, मेक्स इट मच मोर सिंपलर फॉर मी टू बी एबल टू कनेक्ट विद द कोर थीम, विद द आंसर जो डिमांड किया है क्वेश्चन ने। क्वेश्चन ने बोला है कमर्शियल बैंक्स के फंक्शन बता दो आप साफ साफ, बट ट्राई एंड मेक श्योर दैट यू आर इंक्लूडिंग दिस वर्ड और दिस सेंटेंस इन एवरी पॉइंट, दैट हाउ इज दिस फंक्शन रिलेटेड टू थ्रेडिंग द इकोनॉमिक एक्टिविटीज, हाउ इज दिस फंक्शन एक्चुअली ब्रिंगिंग टुगेदर द इकोनॉमिक एक्टिविटीज, वो आपको कनेक्ट करना जरूरी है। ओके, दैट इज द कनेक्शन दैट यू हैव टू मेक, एंड दैट इज नॉट अ डिफिकल्ट टास्क, वो बहुत ही आसान सा टास्क है। इंट्रोडक्शन में मैंने I have given the functions only in order to define what a banking system is, so that it becomes easier for me to get into the functions of commercial banks. A commercial banks act as a thread connecting major economic activities through the following functions. Very simple, बहुत ही simple सा लिया। Accepting deposits. By accepting deposits of individuals, institutions, and governments, banks enable movement of money from those who have abundance to those who require it. जिनके पास ज़्यादा है उससे लेके उनको दे देते हैं, हु डोंट हैव एक्सेस टू मनी और हु नीड मनी। द प्राइमरी रिक्वायरमेंट इन एनी इकोनॉमी इज फ्लो ऑफ मनी थ्रू द सिस्टम, बैंक्स इंश्योर दैट द फ्लो इज मेंटेन्ड। ओके, द प्राइमरी रिक्वायरमेंट इन एनी इकोनॉमी, इकोनॉमिक सिस्टम की बात हो गई यहाँ पे, इकोनॉमिक एक्टिविटी का एक और लाइन भी बढ़ा सकते हैं, दो लाइन दस लाइन और बढ़ा सकते हैं, हाउ इट कॉन्ट्रीब्यूट्स टू वर्ड्स इकोनॉमिक एक्टिविटीज। इफ देर इज नो मनी अमंग पीपल हु नीड इट, देर विल बी नो spendings in the economy. If people have already spent on whatever they wanted, and if they have a lot of money, they will not be able to spend a lot more. So there will be less demand in the economy. In order to create demand of all kinds of goods and services in the economy and make sure that all the economic activities come up simultaneously, the banking system is an important intermediary by acting as acceptance of deposits. Advancing loans enable individuals and institutions who need money to access it as a loan in return of interest. Banks can forward short-term and long-term loans depending on requirement of the borrower. Okay, loans deke bhi wo economic activity badhate hain. Aapke paas loan nahi hai, through leveraging only you can expand your business. Leveraging can be of any type. Okay, let's say mujhe kal ko aisi 5 screen aur chahiye. I need 5 more TVs like this in order to expand, to hire more teachers, to have more team members in my team, jo ki aur zyada finance ke subjects padha sake. Okay, I need experts and I need investment in studios like this, jahan pe main aur zyada logon se padhwa sakun. I want that. Okay, let's say ek studio banane mein kharcha aata hai 10 lakh rupees. For example, I need 5 of them. I need 50 lakh rupees. I don't have access to so much money. What can I do?
आई कैन गो टू द बैंकिंग सिस्टम, मैं किसी बैंक में जाऊंगा, मैं बोलूंगा कि पिछले 5 साल से मैं काम कर रहा हूँ, आई एम डूइंग वेरी वेल, द बिजनेस इज सस्टेनेबल, आई हैव हायर्ड एंड अ लॉट ऑफ पीपल आर वर्किंग विद मी एज अ पार्ट ऑफ द टीम, तो आप मुझे 50 लाख का लोन दे दीजिए एक्सपेंशन के लिए. ओके, इफ इट डज, आई एम क्रिएटिंग डिमांड इन द इकॉनमी, आई एम इंक्रीजिंग इकोनॉमिक एक्टिविटी इन द इकॉनमी, राइट. द थर्ड वन इज परचेज एंड सेल ऑफ फॉरन एक्सचेंज. बैंक्स इनेबल रेमिटेंस एंड एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बाय बाइंग एंड सेलिंग फॉरन करेंसीज. यहाँ पर तो ब्रीफली लिखा है, यू कैन राइट इन डिटेल एज वेल. फॉरन एक्सचेंज जब बैंक परचेज और सेल करता है, इट फुलफिल्स द डिमांड ऑफ इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कंपनीज. ओके, मुझे एक्सपोर्ट करना है, आई नीड द इम्पोर्टर नीड्स टू कन्वर्ट टू द इम्पोर्टर विल सेंड मी डॉलर्स एंड आई नीड टू कन्वर्ट दोज डॉलर्स इन टू रुपीज, राइट. मैंने एक्सपोर्ट किया 1 किलो चावल, मुझे उसने 1 किलो चावल के 100 रुपये से डॉलर दे दिए, लेट्स से $1.5 बंदे, ही गेव मी $1.5, माई बैंक गॉट $1.5. नाउ आई नीड द बैंक टू कन्वर्ट इट इन टू रुपीज एंड गिव इट टू मी, बिकॉज अदरवाइज $1.5 इज अ वेस्ट फॉर मी, मेरे लिए तो वेस्ट है वो, राइट. सो द बैंक डज परचेज एंड सेल ऑफ फॉरन एक्सचेंज इन ऑर्डर टू मेक श्योर कि एक्सपोर्ट इम्पोर्ट होता रहे. एक्सपोर्ट इम्पोर्ट होगा मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी. फेसिंग इंटर्न फाइनेंसिंग इंटरनल एंड एक्सटर्नल ट्रेड, इट एक्ट्स एज अ गारंटर टू फाइनेंस इंटरनल एंड एक्सटर्नल ट्रेड. आई एम एन इम्पोर्टर, आई वॉन्ट टू इम्पोर्ट 5 kgs ऑफ राइस वर्थ 500 rupees, बट आई डोंट हैव दैट मच मनी, मेरे पास उतना पैसा नहीं है. आई विल गो टू माई बैंक, आई विल से आई वॉन्ट टू इम्पोर्ट दिस मच ऑफ राइस, आई नीड लोन फ्रॉम यू, वर्किंग कैपिटल लोन या फिर लेट्स से इन्वेंट्री के लिए लोन चाहिए मुझे, टू स्टॉक माई सेल्फ आई नीड लोन, आई एम इम्पोर्टिंग दिस मच. द बैंक सेज ओके फाइन, आई विल गिव यू 400 rupees, 100 रुपये आपको दो, 100 रुपये मैंने डाल दिए, 400 रुपये बैंक ने डाल दिए. इट ऑल्सो एक्ट्स एज अ गारंटर, इफ आई डोंट गिव दिस 500 rupees टुमारो, देन द बैंक हैज टू गिव इट to the exporter, okay, because the exporter is in another country, there is more risk, the exporter doesn't know me, I don't know the exporter, let's say maine import kar liya saman, 500 rupaye diye hi nahi, okay, so the bank is now acting as a guarantor as well, okay, so in this form it is promoting economic activities into the system, that is one of the functions of a commercial bank. Credit creation, credit creation is one of the most important functions, ki 1 rupaye ko 100 rupaye ko 500 रुपये बनाया जाए, 100 रुपये को 1000 रुपये बनाया जाए, दैट इज वॉट द बैंकिंग सिस्टम डज. हाउ डज इट डू इट, वेरी ब्यूटिफुली एक्सप्लेन्ड हियर. व्हेन अ बैंक गिव्स लोन टू इट्स कस्टमर्स, इट जनरली डज नॉट लेंड टू द कस्टमर बट ओपन्स एन अकाउंट इन द नेम ऑफ द कस्टमर एंड क्रेडिट्स द मनी देयर. इन दिस वे व्हेन एवर अ बैंक ग्रांट्स अ लोन, इट क्रिएट्स अ डिपॉजिट विच सर्कुलेट्स एज मनी. दिस इज नोन एज क्रेडिट क्रिएशन. बैंक है, मैं बैंक के पास गया, आई से मुझे 100 रुपये उधार चाहिए, बैंक मुझे 100 रुपये कैश निकाल के नहीं देगा, बैंक विल से ओके आई विल पुट इट इन टू योर लोन अकाउंट. ओके, लेट्स से 100 रुपये मुझे किसी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए चाहिए, लेट्स से मैं बैंक गया, मैंने बोला मुझे 5 लाख रुपये लोन चाहिए, आई वॉन्ट टू बाय अ कार, बैंक ने बोला ठीक है 5 लाख रुपये लोन हम आपको दे देंगे, आप गाड़ी खरीद लेना, हम जैसे ही आप गाड़ी खरीदोगे आपके गाड़ी वाले को ये पैसे देंगे, आपको पैसे नहीं देंगे, आई विल नॉट गिव यू कैश सो दैट यू कैन स्पेंड इट व्हेरेवर यू वॉन्ट, आई ट्रांसफर इट टू योर लोन अकाउंट. ओके, उसने 5 लाख रुपये दे दिए गाड़ी वाले को, टू द डीलर इट इज ऑलरेडी गिवन दैट 5 लाख रुपीज. ओके, नाउ आई हैव टू गिव बैक द लोन, बट दैट 5 लाख रुपीज इज इन द सिस्टम बाय बिकॉज इट इज क्रेडिटेड इन टू अनदर अकाउंट, वो दूसरे अकाउंट में क्रेडिट हुए हैं. ओके, सो अ डिपॉजिट हैज बीन क्रिएटेड इन अनदर अकाउंट, एक और अकाउंट में डिपॉजिट क्रिएट हो गया 5 लाख रुपये का, दैट इज द इनकम ऑफ द पर्सन. Now that person is going to invest that money or spend that money or do whatever he wants to do with that money. Okay, so I have created a liability of 5 lakh rupees which I have to pay back, plus the bank has created a deposit in another account who is going to use it in some or the other way. Okay, now this person is going to use it, let's say he sends 4,50,000 to another person's account, so another 4,50,000 deposit is created into another person's account, right? So that is, यहाँ से 4,50,000 गया, यहाँ पे 4,50,000 आ गया, यहाँ पे 50,000 रह गया, okay? So let's say the bank uses this 4,50,000 to give loan to another person. यहाँ bank ने क्या किया, ये 4,50,000 रुपये loan दे दिया एक और बंदे को 4 लाख का. So another deposit account is created of 4 lakh. So now money create हो गया. तो इन 5 लाख रुपये से 5 लाख create हुए, इस 5 लाख से फिर 4 लाख क्रिएट हुए,
ओके, सो आउट ऑफ 5 लाख अब टोटल ऑफ 10, 9 लाख हैज बीन क्रिएटेड. तो इस तरह से बैंक मनी क्रिएशन करता है, दैट इज हाउ इट क्रिएट्स क्रेडिट इन द इकोनॉमी एंड दैट इज हाउ इट इंक्रीजेज और एनहेंसेज द इकोनॉमिक एक्टिविटीज इन द सिस्टम. ओके, आई होप इट्स क्लियर नाउ. दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज सेशन. आई होप ये दो आंसर्स को समझ के आपको समझ आया होगा पढ़ के हाउ टू एग्जैक्टली आंसर योर क्वेश्चंस, किस तरह से स्ट्रक्चर करना है आंसर को, किस तरह से ब्रीफ रखना है, हाउ टू एक्सपैंड इट इफ यू वॉन्ट टू एक्सपैंड दैट आंसर एज वेल. ओके, आई होप यू लाइक द सेशन. इफ यू डिड, डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल, प्रेस द बेल आइकन एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जामिनेशन विच इज कमिंग वेरी सून ऑन 1st of April. टेक केयर, बाय बाय.